अगर आपको भी अपने जॉइंट्स में से चटकने की या फिर क्लिकिंग साउंड आता है, तो आप बिल्कुल पैनिक करना बंद कर दीजिए। ये वीडियो आपके लिए है। आइए समझते हैं इसके पीछे के रीज़न क्या है। पहला रीज़न इसका ये होता है कि गैस बबल्स की वजह से भी हमें ये साउंड सुनाई आता है। दूसरा रीज़न है टेंडन के मूवमेंट की वजह से हमें ये क्लिकिंग साउंड सुनाई देता है जॉइंट में। थर्ड रीज़न है कि जॉइंट प्रेशर जब चेंज होता है, तब भी हमें ये सुनाई देता है। अगर आपको ये बिना किसी पेन के आवाज़ आ रही है जॉइंट से, तो ये बिल्कुल नॉर्मल है। बट अगर आपको ये क्लिकिंग साउंड्स जॉइंट पेन के साथ में, मूवमेंट के साथ में या फिर स्वेलिंग है, जॉइंट में इंस्टेबिलिटी है, चलने-फिरने में दिक्कत आ रही है, तो आपको फिज़ियोथेरेपी की ज़रूरत है। तब आपको प्रॉपर असेसमेंट करवाना है और बिना अपने आप को पैनिक किए कि मुझे अर्थराइटिस है या फिर मेरे जॉइंट्स खराब हो चुके हैं, खुद से कुछ भी मत कीजिए। थैंक यू। ऐसी और फिज़ियो टिप्स के लिए फॉलो करते रहिए।